Hello everyone, welcome to my channel, and in this video I am going to give new updates on CU/CET exams for both UG and PG courses and updates related to PhD admission. इस वीडियो में मैं CU/CET से जुड़े कुछ नई इन्फॉर्मेशन देने जा रही हूँ दोनों UG एंड PG कोर्सेज के लिए, और PhD कोर्सेज के एडमिशन से जुड़े नई अपडेट्स भी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी. सो इन दिस वीडियो आई विल टॉक अबाउट न्यू अपडेट्स ऑन CU/CET फॉर बोथ UG एंड PG कोर्सेज, AMU एडमिशन अपडेट्स फॉर इस स्कूल एडमिशंस, AMU एडमिशन अपडेट्स फॉर UG एंड PG एंड PhD कोर्सेज, लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ टेकिंग पार्ट इन CU/CET फॉर PG कोर्सेज, द लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ डैट आर गोइंग फॉर CU/CET इन UG कोर्सेज हैज़ ऑलरेडी मैंशनड इन दिस वीडियो ऑफ माइन, ऑफ विच द लिंक हैज़ बिन गिवन इन आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स. यू कैन ईजिली चेक आउट द वीडियो. लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ डैट आर नॉट गोइंग फॉर CU/CET फॉर PG एडमिशन, अपडेट्स ऑफ एडमिशन फॉर अदर कोर्सेज लाइक डिप्लोमा, BTech एंड अदर्स. So make sure that you are going to watch the video till its end. And friends, don't download any video of the channel. Give it full time watch hours so that it would help me to complete my 4K watch hours within 12 months. And if you are among 96% of the viewers who don't subscribe the channel, just watch the video and go away, then do subscribe it now. Because 96% is a huge number, and sometimes it really demotivates me to make such useful videos for you all. Because I am a student as well, and it really takes a lot of time and effort to collect all these pieces of information and edit them and make such videos for you all. So do subscribe the channel, hit the bell icon if you really want yourself updated for all upcoming examinations. And if you are a student of English language and literature, then this channel will help you as well. So mark my words and do subscribe. First part of the news. The application form for the admission of AMU schools, that is Aligarh Muslim University schools, for session 2022 to 2023 has come out for class 1st, 6th and 9th. Both Indian and NRI students are eligible for the admission. Application form is available on www.amucontrollerexams.com from 17th of April to 12th of May 2022. After 12th of May, you can submit the application form till 19th of May, but with late fee of ₹300. After 19th of May, application window will be closed for all classes. अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंडर जो भी स्कूल्स आती हैं उनका एडमिशन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के थ्रू ही होता है, और उसकी एप्लीकेशन फॉर्म क्लास 1st, 6th और 9th सेशन 2022 टू 2023 के लिए आ चुकी है www.amucontrollerexams.com साइट पर. इस फॉर्म को इंडियन स्टूडेंट के साथ साथ NRI स्टूडेंट भी भर सकते हैं. NRI स्टूडेंट यानी नॉन रेसिडेंट इंडियन स्टूडेंट वैसे स्टूडेंट को कहते हैं जो स्टूडेंट या उनके पेरेंट्स खुद तो इंडियन हैं, क्योंकि उनका जन्म या उनके पेरेंट्स का जन्म इंडिया में हुआ है लेकिन किसी फॉरेन कंट्री में शिफ्ट हो गए हैं. द टेस्ट फॉर क्लास 1st, 6th हैज़ बिन शेड्यूल्ड ऑन 19th ऑफ जून. टेस्ट फॉर क्लास 1st विल स्टार्ट फ्रॉम 9 AM फॉर 2 hours एंड क्लास 6th फ्रॉम 4 PM फॉर 2 hours इन द सेम डे ऑफ 19th ऑफ जून. The test for class 9th has been scheduled on 26th of June from 10 AM for 2 hours. Class 1st or class 6th ki test 19 June ko li jayegi. Class 1st ka test subah 9 baje se shuru hoga 2 ghante ke liye, aur class 6th ka test sham ko 4 baje se shuru hoga 2 ghante ke liye, same hi day 19th June ko. Class 9th ka test 26 June ko liya jayega subah 10 baje se 2 hours ke liye. Second part of the news. The online application form for admission to PhD courses for session 2021 to 2022 for both Indian and NRI students have been issued on the site www.amucontrollerexams.com from 13th April to 7th May 2022. You can also fill the application form from 8th May to 14th May with the late fee of ₹300. So PhD admission session 2021 to 2022 के लिए application form www.amucontrollerexams.com साइट पर शुरू कर दी गई है. application form फिल करने का डेट 13th अप्रैल से 7th ऑफ मे तक की दी गई है. आप 8 मई से 14th मई तक भी फॉर्म फिल कर सकते हैं ₹300 लेट फाइन फी देकर.
Note, applicants who are eligible or want to apply for more than one program of PhD can apply, but they will have to fill separate application form for each course. जो लोग एक से ज़्यादा पीएचडी प्रोग्राम में इनरोलमेंट कराना चाहते हैं वो ऐसा कर सकते हैं, बट उन्हें हर सब्जेक्ट के लिए अलग अलग फॉर्म फिल करना होगा. थर्ड पार्ट ऑफ द न्यूज़ अपडेट्स फॉर CUCET 2022 टू 2023 फॉर यूजी कोर्सेज. ऑल स्टूडेंट्स हु हैव ऑलरेडी फिल्ड द फॉर्म ऑफ CUET एग्जाम्स फॉर यूजी कोर्सेज ऑन CUCET.samarth.ac.in साइट and who are still waiting to fill the form need to register themselves on different sites of specific universities as well. Jo students UG courses session 2022 to 2023 ke liye CUCET dene ja rahe hain unhe CUET.samarth.ac.in site par to khud ko register aur enroll karna hi hai. और साथ ही हर यूनिवर्सिटी जिस जिस यूनिवर्सिटी में आप चाहते हैं इनरोल्ड होना, लाइक DU, JNU, AMU, जामिया, BHU एंड ऑल, उस यूनिवर्सिटी के साइट पर जाकर भी खुद को रजिस्टर करना है, क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन आपको हेल्प करेगी काउंसलिंग के वक्त. कुछ यूनिवर्सिटीज़ ने तो इसे मैंडेटरी किया है, लाइक AMU, JMI, DU एंड द लाइक. उन्होंने क्लियरली ये कहा है कि जिन स्टूडेंट ने CUET के साइट पर फॉर्म फिल किया है वो यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल साइट पर आकर भी खुद को रजिस्टर करें. फॉर एग्जांपल, जामिया ने ये नोटिस में क्लियरली कहा है कि जो स्टूडेंट CUET में UG कोर्सेज के लिए खुद को इनरोल किया है वो JMICOE.in पर भी खुद को रजिस्टर करें. ये एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है. फोर्थ पार्ट ऑफ द न्यूज़, AMU CUCET अपडेट्स फॉर UG कोर्सेज. अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इज़ गोइंग टू अडॉप्ट CUET फॉर UG एडमिशन्स एज सेंटर दैट इज़ मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन डिनाइज द एग्जेम्पशन रिक्वेस्ट. सेंटर डिनाइड AMU's रिक्वेस्ट टू यूज CUET फॉर लिमिटेड नंबर ऑफ कोर्सेज लाइक जामिया. सो AMU इज़ गोइंग टू टेक CUET फॉर ऑल UG कोर्सेज ऑफ सेशन 2022 टू 2023. AMU की रिक्वेस्ट को खारिज करते हुए मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन ने AMU को कंपल्स किया है कि वो UG कोर्सेज के लिए CUET मोड के थ्रू ही एडमिशन ले सकती है. AMU ने जामिया की तरह एप्लीकेशन दिया कि वो खुद स्पेसिफिक कोर्सेज के लिए ही CUET मोड एप्लीकेबल करना चाहती है, बट सेंटर ने AMU के इस एप्लीकेशन रिक्वेस्ट को डिनाई कर दिया और सारे UG कोर्सेज के लिए CUET मैंडेटरी कर दिया है. नोट, दिस मोड विल नॉट अफेक्ट इंटरनल रिजर्वेशन सिस्टम ऑफ AMU. इस मोड से AMU के रिजर्वेशन सिस्टम पर कोई असर नहीं होगा. फिफ्थ पार्ट ऑफ द न्यूज़, CUCET 2022 टू 2023 इज़ मैंडेटरी फॉर ऑल यूनिवर्सिटीज़ फॉर ऑल UG कोर्सेज एक्सेप्ट BTEC एंड मेडिसिन. यानी मेडिसिन की पढ़ाई और BTEC कोर्सेज के अलावे सारे कोर्सेज के लिए CUET मैंडेटरी कर दिया गया है हर यूनिवर्सिटीज़ में. अब बात करते हैं BTEC वालों की. IITs और NITs के अलावे JNU एंड जामिया भी JE मेंस के थ्रू ही एडमिशन लेती है. उसके मार्क्स के बेसिस पर आप BTEC कोर्स के लिए JNU और जामिया में अप्लाई कर सकते हैं इंडिविजुअली. DU, AMU, BTEC सेशन 2022 टू 2023 के लिए अपना इंडिविजुअल यूनिवर्सिटी इंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाएगी, जैसे DU, DUET दैट इज़ दिल्ली यूनिवर्सिटी इंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाती है, और AMU भी खुद का इंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाती है. BTEC कोर्स एडमिशन CUCET के थ्रू नहीं होगा किसी भी यूनिवर्सिटी में. अब BHU की बात करते हैं, तो BHU में BTEC की पढ़ाई BHU IIT में होती है, जिसे हम IIT वाराणसी के नाम से भी जानते हैं, और इस इंस्टीट्यूशन में JE मेंस और एडवांस के थ्रू ही एडमिशन होता है. मेडिसिन की पढ़ाई और एडमिशन के लिए सिर्फ और सिर्फ नीट है हर जगह. इन दोनों कोर्सेज के अलावे CUCET एलिजिबल है सारे UG कोर्सेज के लिए. सिक्स पार्ट ऑफ द न्यूज़, CUCET अपडेट्स फॉर PG कोर्सेज फॉर सेशन 2022 टू 2023. सो फॉर PG कोर्सेज ऑफ सेशन 2022, सम सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ आर गोइंग फॉर CUCET मोड एंड सम आर नॉट. UGC के द्वारा फ्लेक्सिबिलिटी देने के बाद कुछ यूनिवर्सिटी PG कोर्सेज के लिए CUCET के थ्रू एडमिशन लेने जा रही है और कुछ नहीं. सो हेयर आर द यूनिवर्सिटीज़ दैट आर नॉट पार्टिसिपेटिंग इन CUCET फॉर PG कोर्सेज. ये सारी यूनिवर्सिटीज़ CUCET PG कोर्सेज के लिए अप्लाई नहीं कर रही है. DU इज़ गोइंग टू टेक DUET दैट इज़ दिल्ली यूनिवर्सिटी इंट्रेंस टेस्ट लाइक द प्रीवियस ईयर. DU खुद का इंडिविजुअल टेस्ट करवाएगी, जिसे हम DUET के नाम से जानते हैं. सेकेंड, JNU. JNU इज़ गोइंग टू टेक JNUEE दैट इज़ जवाहरलाल नेहरू इंट्रेंस एग्जामिनेशन टेस्ट फॉर PG कोर्सेज. थर्ड वन इज़ JMI दैट इज़ जामिया मिलिया इस्लामिया. सो जामिया मिलिया इस्लामिया इज़ गोइंग टू टेक जामिया मिलिया इस्लामिया इंट्रेंस टेस्ट फॉर PG कोर्सेज.
and the fourth one is AMU, that is Aligarh Muslim University. So AMU is going to take Aligarh Muslim University entrance test for PG courses. Now the universities like BHU, that is Banaras Hindu University, Central University of Gujarat, Rajasthan, Haryana, Kashmir, Karnataka, Kerala, Odisha, Punjab, Tamil Nadu, Nalanda University and South Asia University located in Gaya, Bihar, and Baba Saheb Bhimrao Ambedkar University of Uttar Pradesh will take their admission through CUCET mode for PG courses as well. तो ये सारी यूनिवर्सिटी पीजी कोर्सेज के लिए भी सीयूईटी के मोड के थ्रू ही एडमिशन लेने जा रही है. नोट, पीजी कोर्सेज में सीयूसीईटी के एप्लीकेशन फॉर्म मई में आएगी. डीयूईटी और जामिया मिलिया इस्लामिया की पीजी कोर्सेज के लिए फॉर्म रिलीज़ कर दी गई है. उसकी एलिजिबिलिटी क्रिटेरिया, एप्लीकेशन फॉर्म, फ़ी, डेट एंड अदर इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है, जिसकी लिंक ऊपर आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है. सेवेंथ पार्ट ऑफ द न्यूज़, admission of AMU for all courses in brief. The university will conduct its own admission test for BTech, post-graduation courses, class 11th, diploma courses, schools and other courses that are not in CUCET. So BTech, PG courses, class 11th, diploma courses, AMU schools, that is class 1st, 6th or 9th ke admission ke liye, in sabhi courses ke admission ke liye AMU khud ka alag se individual test conduct karwayegi. Last part of the news. AMU is going to take CUCET for all UG courses except BTech and study of medicine. यानी कि BTech और medicine के अलावे सारे UG courses में AMU CUCET के through ही admission लेने जा रही है. But it would conduct its own counseling session for admission. CUCET के mode के through जाने के बाद भी ये हर courses में, चाहे उसका exam CUCET के mode के through हो या individual test conduct करवा कर हो, सारे कोर्सेज़ के एडमिशन में AMU खुद का काउंसलिंग कंडक्ट करवाएगी. इनफैक्ट सारे यूनिवर्सिटीज़ खुद का इंडिविजुअल काउंसलिंग कंडक्ट करवाएगी ताकि वे अपने अपने कॉलेजेस में एडमिशन ले सके. इस मेथड को समझते हैं, लाइक BHU में खुद 6 to 7 इंस्टीट्यूट है, DU में अराउंड 20 कॉलेजेस हैं, ऐसे ही JNU, AMU, जामिया, सभी यूनिवर्सिटीज़ में कई सारे कॉलेजेस हैं. तो अगर आप हर यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल पेज पर जाएंगे और रजिस्टर करेंगे, तो वो फॉर्म डालते वक्त या रिज़ल्ट आने के बाद काउंसलिंग करने वक्त अपने अपने यूनिवर्सिटी के अंडर में आने वाले कॉलेजेस में एडमिशन के लिए आपसे प्रेफरेंस पूछेगी. फिर अगर आपने DU के साइट पर रजिस्टर किया है और JNU के साइट पर रजिस्टर नहीं किया है, तो इसका मतलब ये माना जाएगा कि आप अपना CUCET मार्क्स को DU के एडमिशन के वक्त कंसिडर करवाना चाहते हैं और JNU में कंसिडर करवाना नहीं चाहते हैं. आप CUET को NEET और JEE की तरह मत समझ लेना, क्योंकि इस एग्ज़ाम में स्पेसिफिक कोर्स की एग्ज़ाम होती है जिसमें कुछ फिक्स इंस्टीट्यूट होते हैं. बस CUCET में बहुत ज़्यादा ही कोर्सेज हैं, लाइक ऑनर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, सब्सिडियरीज, लैंग्वेज पेपर, और फिर इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ में इतने सारे कॉलेजेस भी हैं. सो CUCET का काम बस इतना सा है कि स्टूडेंट को हर यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा. एक ही एग्ज़ाम देकर उस मार्क्स से आप हर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए एप्लीकेबल हो जाएंगे. बट आपको हर यूनिवर्सिटी के स्पेसिफिकली साइट पर जाकर खुद को रजिस्टर करना होगा, तभी समझा जाएगा कि आप उस यूनिवर्सिटी के लिए अपना CUCET मार्क्स को एप्लीकेबल करना चाहते हैं इनरोलमेंट के लिए. सो दैट इज़ इट फॉर टुडेज वीडियो. डू लाइक एंड शेयर अमंग योर फ्रेंड्स इफ़ दिस वीडियो इज़ हेल्पफुल फॉर यू ऑल. कमेंट योर व्यूज़ और क्वेश्चंस डाउन. थैंक यू फॉर वॉचिंग.